الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأكرمين أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن ولذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لي خمسة أطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة میرے لیے یہ پنج تن ہیں دافع رنج و بلا شاہ خدا شیر خدا حسن و حسین و فاطمہ صدر اجلاس سرپرست اجلاس فخر خانوادہ سرکار لاابالی حضور علی حضرت العلام سید شاہ عبداللہ حسین بادشاہ قادری ادام اللہ فی ظہور سجادہ نشین و جانشین سرکار لاابالی شہ نشین تشریف فرما خانواد سرکار لاابالی کے عظیم الشان شہزادگان حضرت عارف پاشا قبلہ حضرت رضوان پاشا قبلہ مولانا سید قاصد کاشف پاشا صاحب قبلہ اور آن بان شان دکن مولانا احمد نقشبندی صاحب قبلہ دیگر معززین آپ نے ماشاء سرکار لاابالی کے اس احاطے پر نور میں مجھ سے قبل تین عظیم الشان کتابات سماعت کی. میں ہوٹل ہی میں تھا, ابھی آ ہی رہا تھا کہ راستے میں میں نے فیس بک تھوڑی دیر کے لیے آن کیا تو خادری آرگنائزیشن ماشاءاللہ اللہ ان بچوں کو سلامت رکھے جو یقیناً اہل سنت کی عظیم خدمت انجام دے رہے ہیں. ان کے ویب پورٹل پہ میں نے فیس بک پیج پر دیکھا تو بڑی مسرت ہوئی کہ کاشف پاشا صاحب آقا و مولا علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیارات پر خطاب فرما رہے تھے. کچھ دیر میں نے سنا, پھر احاطہ شریف میں حاضر ہوا تو ترجمان قادریت نوجوانہ نے اہل سنت کے دلوں کی دھڑکن آبرو ترجمان قادریت کا خطاب ہو رہا تھا آپ اور ہم سب محظوظ میں. اس کے بعد تو مت پوچھیں آپ, خطاب ادھر ہو رہا تھا, پتہ نہیں ہندوستان میں زلزلے کہاں کہاں آ رہے تھے. حضرت مولانا احمد نقشبندی قادری صاحب کے خطاب کے بعد میں زیادہ دیر حائل نہیں ہوں گا, چند باتیں. ایک بات تو ہے کہ مجھ سے قبل یہ جو عظیم تین خطابات آپ نے سماعت کیے, اس کے بعد صدارتی خطاب یقیناً حضرت عارف پاشا قبلہ ادام اللہ فیوزہ کا ہوگا, لیکن میں نے جب ابتدائی مراحل میں جلسے کے کاشف پاشا کا خطاب سنا تو مجھے بڑی مسرت اور خوشی ہوئی. اور انہیں بھی چاہیے کہ ایک سنی دوسرے سنی کا جب کتاب سنتا ہے اور ایک عاشق جب دوسرے عاشق کی کلام کو سنتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے. یہ عشق اور محبت کی باتیں ہیں تو میں بڑا خوش ہوا اور مجھے یقیناً اس بات کا یقین کامل ہے کہ جب یہ کتاب کر رہے تھے تو ان کے جتنے چاہنے والے تھے بشمول ہمارے, یہ ان پر ناز کر رہے تھے, ہے کہ نہیں؟ کیونکہ آپ ایک مدلل اور مفصل اور ایک پرجوش خطاب فرما رہے تھے تو آپ کے خطاب پر سب نے ناز کیا. پھر باری آئی ترجمان قادریت کی, آپ کا خطاب نایاب شروع ہوا تو آپ نے جو مدلل اور مفصل قرآن اور حدیث سے استنباط کر کر جو مسائل آپ کے سامنے پیش کیے, جو فضائل آقا و مولا علیہ الصلاۃ والسلام کے پیش کیے تو یقیناً آپ ہی نہیں بلکہ سرکار لاہوالی کا سارا خانوادہ ان پر ناز کر رہا تھا. صاحب سجادہ بھی ناز کر رہے تھے, وہ اساتذہ جن سے آپ نے شرف تلمذ حاصل کیا وہ بھی ناز کر رہے تھے. اور میرا وجدان کہتا ہے کہ جب رضوان پاشا قبلہ خطاب کرتے ہیں تو سرکار لاہوالی بھی اپنی مرقت پر ان میں ناز کرتے ہیں. یہ دیکھو اللہ نے کیسا پوتا عطا فرمایا ہے جو بباغ دوہر لقید اہل سنت و جماعت کا پرچار کر رہا ہے. تو یہ ناز کی باتیں ہیں دوستوں کہ کسی طرح جب علامہ احمد نقشبندی صاحب خطاب کر رہے تھے تو یہاں سے ہندوستان بلکہ ہندوستان کے باہر بھی جتنے ممالک میں جب آپ گفتگو فرماتے تو ٹی آر پی تھوڑی بڑھ جاتی ہے,
है कि नहीं? आपने देखा होगा चैनल्स पर जब हंगामा आ रही होती है तो टीआरपी बढ़ जाती है, तो आपकी जो टीआरपी है वो तो अनचैलेंज है, माशाल्लाह अनक्वेश्चनेबल है, अनपैरेलल्ड है और अनमैच्ड है, अल्लाह सलामत रखे। और यकीनन ये सरकार गौसे आज़म की इनायात और सबकात का असर है, और अल्लाह सलामत रखे। हासिदीन हसद करते रहें, जलते रहें, अल्लाह इनको और खूब तरक्की अता फरमाए। ये सरकार लौबानी के आशिक हैं, ये खाली हाथ नहीं जाने वाले इंशाअल्लाह। आपने उनका किताब सुना तो यकीनन तमाम सुन्नी उन पर नाज करते हैं कि भाई कोई तो है जो बातिन की आँखों में आँखें डालकर बोलता है, और जब गरजता है और बरसता है तो बातिल को दुम दबा कर भागने के अलावा कोई चारा नहीं होता। हाँ बाद में सब कुछ बोल लेंगे, लेकिन ये जब गरजते हैं तो किसी की हिम्मत नहीं है। तो जब ये किताब कर रहे थे तो यकीनन इन पर चाहने वालों को नाज हुआ कि नहीं? वो लोग सबको नाज हुआ माशाल्लाह। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आप पर भी कोई नाज फरमा रहा है। आज आप यहाँ बैठे हैं दूर दराज के इलाकों से, सरकार लौबानी के अहाते पुरनूर में आखा मौला अलैहिस्सलाम के जश्न विलादत की खुशी मनाने के लिए। हज़रत आरिफ पाशा पिछले कई रोज़ से ऑनलाइन खिताबात फरमा रहे हैं, उसी की मैं समझता हूँ कि एक इख्तितामी कड़ी है आज का जो जलसा, अजीम शान जलसा मुनक्किद हुआ है। आप इतनी देर से बैठे हैं तो आपके दिल में भी ये ख्वाहिश होनी चाहिए भाई, होनी चाहिए कि भाई कोई तो हो जो हम पर भी नाज करे, हम भी तो आए हैं, कोई तो हो जो हमारे भी गुफ्तगू करे, हमारे हवाले से भी कलाम करे, कोई तो हो जो कहे कि भाई मैं भी इन पर नाज करता हूँ। क्योंकि आप अगर नहीं आते तो फिर हमारा बोलना बेकार। भाई आप हैं तो हम बोल रहे हैं, हम हैं तो आप सुन रहे हैं, तो कोई तो हो जो आप पर नाज करे। तो दोस्तों मेरे नबी का जहाँ जहाँ जिक्र होता है और आका व मौला अलैहिस्सलाम का जश्न विलादत जहाँ जहाँ मनाया जाता है और जहाँ जहाँ मेरे नबी की नाते पढ़ी जाती हैं, हुजूर के कसाइस बयान किए जाते हैं, हुजूर के शमाइल बयान किए जाते हैं, एक ऐसी ज़ात है जो आप पर नाज फरमाती है। हदीस पाक के अल्फाज, एक ही हदीस सुनाऊंगा और अपनी जगह दूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अमीन को भेजा और वो जब आए तो हुजूर उनके चेहरे को देखकर समझते कि बशारत देकर आए हैं कि वईद लेकर आए हैं। अल्लाह खुश है मेरे उम्मतियों से कि अल्लाह रब तबारक व तआला इनकी हरकतों से नाराज़ हो गया। तो हज़रत जिब्राइल आए, हशाश बशाश आए, मुस्कुराते आए और हुजूर के हजरे मुकद्दसा में आए और आकर बैठे और सलाम अर्ज किया। हुजूर ने कहा कि जिब्राइल क्या बात है, बड़े खुश नज़र आते हो। तो जिब्राइल अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह, अल्लाह ने सलाम भेजा है और अल्लाह फरमाता है कि ए हबीब ज़रा बाहर निकल कर मस्जिद नबवी के अंदर जाएँ, हजरे से बाहर आकर देखें तो सही आपके असहाब क्या कर रहे हैं, आपके जानिसार असहाब की खबर लीजिए कि वो क्या करें। हुजूर फौरन बाहर तशरीफ़ लाए, सहाबा का मजमा है, हलका बनाए जैसे आप बैठे हैं, सहाबा का मुकद्दस ग्रोह इसी तरीके से बैठा हुआ है और सहाबा महवे गुफ्तगू हैं, एक दूसरे से हम कलाम हैं। हुजूर को आता देखा, उठ खड़े हुए, हुजूर ने पूछा कि तुम क्या कर रहे थे। हुजूर ने दरियाफ्त किया कि तुम लोग क्या कर रहे थे, तो सहाबा में से किसी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह अभी नमाज का वक्त था, आपको तशरीफ़ आने के लिए अभी ताखिर थी, तो हमने सोचा क्यों ना यहाँ बैठकर जलसे मीलाद का इनेकाद अमल में लाया जाए। देखो मीलाद का जो इस्तिलाह है, मीलाद का जो लफ्ज़ है, उलमा यहाँ पर बैठे हैं कि विलादत तैयबा के मुकद्दस अय्याम में, रबीउल अव्वल के मुकद्दस महीने में हुजूर की जिक्र विलादत के वाक़यात को बयान करने का नाम मीलाद है, हुजूर के कसाइस बयान करने का नाम मीलाद है, हुजूर की तारीफें बयान करने का नाम मीलाद है, हुजूर की नाते पढ़ने का नाम बोलो मीलाद है, आका अलैहिस्सलाम के अजमतों के तराने गाने का नाम मीलाद है, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से अहद व पैमान के तजदीद करने का नाम मीलाद है। ये मीलाद के मरासिम है, जुमला अगर देखा जाए तो इसे मीलाद कहते हैं। सहाबा ने अर्ज किया
कि या रसूल अल्लाह हम बैठे तो थे आपके इंतजार में, ए अल्लाह के रसूल इस असना में हमने सोचा क्यों ना आपकी नाते पढ़ी जाए। किसी सहाबी ने कहा या रसूल अल्लाह हम आपके वशम्स व दुहा चेहरे मुबारका का जिक्र कर रहे थे। किसी ने कहा या रसूल अल्लाह आप जब मक्कतुल मुकर्रमा में तवल्लुद हुए बीबी आमिना के बतन से तो सारी कायनात जब बुकए नूर बन गई थी। ए अल्लाह के रसूल हम वो जिक्र कर रहे थे कि कैसे शाम के महल्लात तक मक्के से एक नूर चला और सारी कायनात को मुनव्वर कर गया। किसी सहाबी ने कहा या रसूल अल्लाह हम आपके शमाइल बयान कर रहे थे, हम आपके चेहरे पर गुफ्तगू कर रहे थे, हम आपकी वद्दुहा व लैल वाली जुल्फों का तस्किरा कर रहे थे। किसी ने कहा हम आपकी सखावत का तस्किरा कर रहे थे। किसी ने कहा या रसूल अल्लाह आप जो यतीमों के साथ दस्तगीरी का मामला फरमाते हैं उसका मामला करते हैं हम उसका जिक्र कर रहे थे, आप बेवाओं की दस्तगीरी करते हैं हम उसका जिक्र कर रहे थे, आप बड़ों का अदब करते हैं, छोटों पे शफकत करते हैं, आप गरीबों की इमदाद फरमाते हैं। बहरहाल हर सहाबी ने वो कुछ कहा जो वो अर्ज कर रहे थे। हुजूर ने कहा तुम क्या इस बात पर अल्लाह की कसम उठाकर कह सकते हो कि जो तुम कह रहे थे वही कर रहे थे, वही कर रहे थे जो तुमने मुझसे अर्ज किया है। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह अल्लाह की इज्जत की कसम हम वही कर रहे थे जो हमने आपसे अर्ज किया। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुमको मुबारक हो, तुम बैठे यहां थे और मेरी नाते पढ़ रहे थे, मेरी तारीफ कर रहे थे, तुम मेरे शमाइल व कसाइस बयान कर रहे थे। अल्लाह ने आसमानों में अर्श आजम पर उसकी शान के एतबार से जलसा मुनक्किद किया और मलाइका मुखर्रबीन जो उसके कुर्ब में रहने वाले फरिश्ते हैं उन सबको बुलाया और बुलाकर कहा कि ए फरिश्तों देखो मेरे मोहम्मद के जानिसार और वफादार असहाब की तरफ ये मेरे महबूब की तारीफें कर रहे हैं, इनसे कह दो कि मैं इन पर नाज करता हूं। हुजूर आप पर नाज कर रहे हैं, आपका यहां जमा होना यकीनन अल्लाह और उसके रसूल की खुशनूदी का बाइस है और ये सरकार लाओबाली का आस्थाना है। ये उधर है दोस्तों जहाँ पर गैर भी खाली हाथ जाया नहीं करते। यकीनन ये आपकी हमारी खुशनसीबी है कि हम आका व मौला अलैहिस्सलाम का जिक्र मुबारक सरकार लाओबाली के आस्थाने में कर रहे हैं। जितने हाजरीन हैं, जितने शुरका हैं, वो यकीन जाने कि यहाँ से आपको दोगरी इनायात मिलेंगी। लाओबाली सरकार के आस्थाने से बगदाद होते हुए मदीने के ताजदार आपकी बिगड़ियां बनाएंगे, आपकी ज़रूरतों को पूरी फरमाएंगे। यकीन माने आपका और हमारा जमा होना बहुत मुबारक है। मेरी आपसे इतनी ही इल्तिजा और इल्तिमास है कि उलमाए किराम के जो आपने खिताबात सुने हैं, जैसे अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब ने कहा कि अलमिया यह है कि सुनते हैं और भूल जाते हैं, भूलने के लिए नहीं आए। हम आका अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम हैं। इन जलसों का मकसद यही है कि आप तक हुजूर का पैगाम पहुंचाया जाए, हुजूर की सीरत तय्यबा पहुंचाई जाए, हुजूर के अखलाक हमीदा से आपको रोशनास और वाकिफ करवाया जाए। इस बात का अहद मुसम्मम कर जाए कि जो कुछ सुना है उसे याद रखने की कोशिश बोलें ज़रूर करेंगे और जब याद आ जाए तो उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह से यही दुआ है कि कहने सुनने से ज़्यादा हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।